यदि आप अपने बाइक की इंजन के साउंड से परेशान हैं तो हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि सबसे पहले तो पिस्टन के रिंग्स को चेक करवा लें। बहुत लंबे समय से यदि आप उसको चला रहे हैं तो हो सकता है कि आपका जो कनेक्टिंग रॉड है उसके नीचे लगे हुए पिन बेयरिंग जो कि बैलेंस से आउट हो चुका है, उसकी वजह से आपका जो पिस्टन है वो प्ले में आ गया है, जिससे आपको खुलवा के ही ठीक करवाना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आपने बहुत लंबे समय से टूटी ऑयल की उपेक्षा कर रखी है जो कि 70% जा रहा है, जो कि 100% जाना चाहिए, वो अगर आपका प्रॉपर नहीं जा रहा तो उस वजह से लंबे टाइम के बाद इंजन आवाज़ करना शुरू कर देता है। और सबसे एंड में आप ये भी जांच कर लें कि यदि कारीगर ने रिसेंटली आपकी गाड़ी को खोल के काम किया है तो ऐसा तो नहीं कि उसने पुराने ऑयल सील को यूज़ कर लिया हो, उसकी वजह से भी बाहर का वातावरण की हवा अंदर कंप्रेशन में डिस्टर्बेंस उत्पन्न कर सकती है।